The only contestant to be in the grand finale of Mrs. India 2017. उन्हें हम आज नील का फोबले पे गाना करेंगे डेडिकेट. भाई इतना तो बनता है यार. हेलो मनीषा प्रकाश जी. यस मनीषा प्रकाश. हाय मैं नील बोल रहा हूँ रेड फिल्म से. ओ हाय नील बोलिए. वी वांटेड टू कंग्रेचुलेट यू कि आप ग्रैंड फाइनलिस्ट हैं चेन्नई में होने वाला 4th जुलाई को मिसेस इंडिया 2017 का ग्रैंड फाइनल. ग्लैड कि कोलकाता से आप जा रही हैं टू रिप्रेजेंट यू नो एंड वी रियली विश दैट यू विन. थैंक यू सो मच नील. तभी सिर्फ थैंक यू बोलने से नहीं चलेगा मुझे, मतलब आपको कुछ सुनाना है. आप सुनाओगे? बिल्कुल बिल्कुल सुनाओ. कोलकाता की ब्यूटी पड़ती है सब पे भारी, तेरी खूबसूरती को देख छा गई कुमारी, दुआ करते हैं हो जाए फरमान ये जारी, मिसेस इंडिया बनेगी इस बार कोलकाता की नारी. वी विश यू ऑल द बेस्ट, वी विश यू ऑल द लक, वी विश यू ऑल द बेस्ट एंड वी विश यू ऑल द लक. All the very best. Yeah, really very nice. Thank you, Neil. But वैसे Mrs. India में जा रही है नहीं तो मैंने lyrics ना कुछ और सोचे थे. अच्छा क्या सोचा था बता भी दो. अब आप मारोगी तो नहीं चप्पल फेंक के? नहीं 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 बिल्कुल नहीं मारूंगी. बताओ बताओ. भारी है आप इंडिया में हर सिंगल सहेली पे, इसी बात पे आइए कभी हवेली पे. ओहो बिल्कुल बिल्कुल इसमें मारने वाली बात कुछ नहीं है. नहीं ठीक है, मतलब आप मिसेज है ना तो भैया भी मार सकते हैं ना मुझे. भैया अगर मारते तो फिर मैं यहाँ नहीं पहुँचती. The support you've received from your family, I'm sure. Yes, मैं बहुत गर्व से कह सकती हूँ कि मेरे पीछे मेरे हस्बैंड का हाथ है. भैया बहुत सपोर्टिंग है कि वजह से मैं आज मिसेज इंडिया सेमीफाइनल से फाइनल में पहुँच गई हूँ और हमारा ग्रैंड फिनाले 4th जुलाई चेन्नई में है. बिल्कुल एंड विशिंग हर ऑल द वेरी बेस्ट. और सुना आपने भैया लोग जरा सपोर्ट करो अपनी बीवियों को. मैं तो कहता हूँ हर इंडियन औरत के अंदर मिस इंडिया मिसेस इंडिया भाई छुपा हुआ है, बस उनको एक मिस्टर इंडिया चाहिए जो सपोर्ट करे. यू नो ईच अदर वी सपोर्ट वी ग्रो, दैट्स इट. हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे औरत होती है ऐसा नहीं है, हर औरत के पीछे भी आदमी है यार. एक दूसरे को सपोर्ट करो, साथ में बढ़ेंगे, है कि नहीं? फिलहाल गाना सुने, रेड एफएम बजाते रहो एक छोटे ब्रेक के बाद. I'm gonna say something.